हेलो जी हाँ, नमस्कार दोस्तों। हमारे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आया हूँ कि जिस चीज़ का इंतजार था वो अब अपना पूरा हो गया है। क्योंकि कुछ दिन पहले ये न्यूज आ रही थी कि 1,30,000 रेलवे में पोस्ट आ रही है। दोस्तों उनका एक फाइनली एक नोटिस और आ गया है। उसमें डिवाइड किया गया है कि 1,30,000 पोस्ट है वो किस किस की कितनी पद है। उसमें दोस्तों ये देख लीजिए, मैं आपको ये नोटिस दिखाने वाला हूँ। इसमें मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे ये देख लीजिए, 23 फरवरी यानी आज का 23 फरवरी को इसका नोटिस आ जाएगा और इसके अप्लाई फॉर मार्च में स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है ना। तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, इस नोटिस के अंदर 4 पोस्ट आई हुई है कि एक तो जो एनटीपीसी है उनकी एक पैरा स्टाफ मेडिकल स्टाफ के लिए और एक मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरीज वालों के लिए। इन तीनों पोस्ट के लिए 30,000 पोस्ट है इन पदों के लिए। और लेवल फर्स्ट यानी ग्रुप डी के लिए 1,00,000 पोस्ट, जो कि बहुत ज्यादा है दोस्तों। कि पिछली बार की तुलना में दोगुनी मानो। पिछली बार जो अभी 2018 में 62,000 पोस्ट आई थी उसके लगभग दोगुनी हो गई है। 1,00,000 पोस्ट और आ गई है। यानी उसकी नहीं, वो तो 62,000 अलग है, अब इसका एग्जाम अलग से होगा। तो दोस्तों आपकी अगर उसमें आपके कम मार्क्स बन रहे हैं, बाई चांस की वजह से रह गए हो, तो अब आप तैयारी में जुट जाइए। और मैं दोस्तों आपको पूरी साइंस जो रेलवे में जिस प्रकार की साइंस आती है उसके मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करवाता जाऊंगा पूरी। जैसे साइंस के 30% आते हैं तो 30 के 30 आप करेक्ट कर पाओगे। इसका मैं वीडियो आप कुछ ही दिनों में क्लास शुरू करने वाला हूं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको लगता है तैयारी करनी है ऑनलाइन। तो चलिए दोस्तों मैं बात करता हूं इसकी पूरी। यहाँ पे आपको मैं नोटिफिकेशन दिखा दिया है। क्योंकि लेवल फर्स्ट को आपको लगता होगा कि ग्रुप डी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देख लीजिए डी नंबर लेवल फर्स्ट, ये हेल्पर के लिए, जो इलेक्ट्रिशियन, इसमें असिस्टेंट, ये पूरा इसका दिया हुआ है दोस्तों। यहाँ पे पूरा विवरण तो नहीं है इस बार। ये RRC-01 यानी RRC रेलवे रिक्रूटमेंट सेल्स बोर्ड की तरफ से ये है। RRB रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड है इनका। RRB CA नंबर 2 दिया हुआ है, फर्स्ट ऊपर दिया हुआ है। और RRB CA नंबर 3 ये रहा। तो यहाँ इसका ये 19 का फर्स्ट नोटिस रहेगा ग्रुप डी के लिए। और इसके जो फॉर्म अप्लाई होने हैं तो 12/3/2019 12 मार्च से स्टार्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों अभी से तैयारी में लग जाइए, क्योंकि आपको मौका मिलेगा। इसका एग्जाम अभी नहीं होने वाला है, क्योंकि एग्जाम होगा लोकसभा चुनाव के बाद। तो आपके पास कम से कम 8-9 महीने तैयारी करने का मौका है। तो आप अभी से तैयारी में जुड़ जाइए, क्योंकि आपको पता है कि रेलवे जो किस तरह के एग्जाम इस बार ले रहा है, ना कि क्वेश्चन किसी के रिपीट हो रहे हैं। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी साइंस के क्वेश्चन, मैथमेटिक्स और रीजनिंग के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इस बार अपने को गलती नहीं करनी है, क्योंकि अपने को पैटर्न तो पता चल गया है और अपने बहुत ही अच्छी तरीके से इसको कर पाएंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए, एज की बात कर लेता हूं दोस्तों। एज है जो 1/7/2019 से काउंट की जाएगी, यानी 1/7/2019 तक आप 10th पास और आपकी एज जो 18 वर्ष हो गई है, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। तो क्वालिफिकेशन क्या है? डिफरेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यानी 4 प्रकार की पोस्टें हैं, उसमें डिफरेंट क्वालिफिकेशन है, यानी अलग अलग प्रत्येक की अलग अलग क्वालिफिकेशन है। जिसमें से ग्रुप डी के तो 10th पास है, आपको पता ही है, अभी वैकेंसी आई थी। जो एनटीपीसी है अंडर ग्रेजुएट के लिए, तो 12th और ग्रेजुएशन वाले भी फिल कर सकते हैं। कुछ पोस्ट ऐसी है जिनके लिए भी जो ग्रेजुएशन या डिग्री मांगते हैं उसमें वो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जो पैरामेडिकल स्टाफ है इसमें अलग ही है कि बीएससी नर्सिंग वगैरह ऐसे कुछ होना चाहिए, यानी मेडिकल से रिलेटेड कुछ है, तो वो अगर किया हुआ है तो अच्छी बात है। ठीक है। ये देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे फीस है जो 500 रुपये है, जिसमें से 400 रुपये आपके वापसी आएंगे, 250 रुपये इनके लिए है। जो ओबीसी जनरल के लिए तो 500 है, और SC ST के लिए 250 रुपये हैं। और इनके चारों की जो फॉर्म डेट है वो दे दी है। 28 तारीख से फॉर्म अप्लाई होंगे एनटीपीसी के, और 4 मार्च से स्टार्ट होंगे पैरामेडिकल स्टाफ के, और 8 मार्च से स्टार्ट होंगे जो आइसोलेटेड कैटेगरी के अंदर आते हैं, जो स्टेनोग्राफर वगैरह, ऐसे ट्रांसलेट वगैरह, इसमें कुछ अलग पोस्टें हैं। और जो लेवल यानी ग्रुप डी के लिए जो 12 मार्च से फॉर्म अप्लाई होने हैं। तो दोस्तों अब आपको कोई किसी भी प्रकार का धोखा नहीं होना चाहिए, क्योंकि फर्स्ट बार जो रेलवे ग्रुप डी का 2018 में एग्जाम हुआ था, आपने तैयारी की, किसी कारणवश आपके एग्जाम में नंबर नहीं बन पाए, क्योंकि काफी जो पेपर का लेवल था पिछले सालों से डिफरेंट था। इस बार अपने तैयारी करेंगे इस तरह लेवल से कि जो नया पैटर्न के आधार पर, ताकि आप पूरा परफेक्ट कर पाओ और कोई भी किसी भी प्रकार की गलती नहीं करनी है दोस्तों। चलिए बहुत ही अच्छी खबर है, ये RRB साइटें दी हुई है, इन पे आप जाके देख सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों जो ग्रुप डी 2018 का जो रिजल्ट है उनके बारे में। अभी तक कोई भी ऑफिशियल न्यूज नहीं है, ऑफिशियल कोई अपडेट नहीं आया है कि रिजल्ट कब आएगा। जैसे ही
रिजल्ट आएगा तो एक दिन पहले नोटिस डाल दिया जाएगा रेलवे बोर्ड के द्वारा। तो आपको जो न्यूज़ चैनल है काफ़ी, जो आप नेट पे सर्च मार के देखते हो कि आ जाएगा 13 फरवरी को होगी, 17 को भी नहीं आया, अब बोल रहे हैं 28 फरवरी या मार्च में आएगा। तो इनका ये एक तरीके से आइडिया लगा रहे हैं दोस्तों, इसमें आप विश्वास मत कीजिए। रिजल्ट इस महीने में कभी भी आ सकता है, पर रिजल्ट आएगा फरवरी में ही। हो सकता है 2 दिन लग जाए, हो सकता है 3 दिन लग जाए। ठीक है दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को प्रत्येक भाई के साथ पास शेयर कर देना व्हाट्सएप पे, ग्रुप और सभी में, ताकि और वीडियो को लाइक कर देना ताकि सभी को पता चल जाए इस खुशखबरी के बारे में। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।